आक्रोश व्यक्त करो तो। देखिए यहाँ पे एक बड़ी आपदा जो कि नेचुरल कैलिमिटी की जगह आए मैन मेड कैलिमिटी कह सकते हैं मैन मेड आपत हो क्योंकि यहाँ पे भाजपा का शासन है बड़ौदा का वडोदरा का जो पानी विश्वामित्री नदी में जाता था वहाँ जोन चेंज कर दिया गया अगोरा जैसा एक बड़ा मॉल बना दिया गया भाजपा के नेताओं के बड़े बड़े बंगले महल जैसे बन गए पानी शहर से जो नदी में जाना चाहिए उसमें रुकावट हुई लोग बड़े परेशान रहे एक, एक मजला पूरा पानी में डूब गया लोग छतों पे रहे बिना पानी बिना खाना के रहे गरीब लोगों के झोंपड़े पूरी तरह से नष्ट हो गए छोटे व्यापारी बर्बाद हो गए कुछ भी नहीं मिला था आज जब हमारी जन आक्रोश रैली की शुरुआत हो रही है तब एक कागजी राहत की बात हुई है वो सफिशियंट नहीं है तो पूरा नहीं है इतने बड़े नुकसान के बाद पांच हजार रुपये में क्या होगा और जो इलीगल का है वहां बुलडोजर नहीं जा रहा है गरीब का बुलडोजर भाजपा का जाके तोड़ देता है तो पूरे वडोदरा को पानी में डुबाने वाले बड़े मगरमच्छ बैठे भाजपा के उनके बड़े बड़े बिल्डिंग क्यों नहीं टूट रहे हैं ये मेरा सवाल है पिछले कुछ समय से गुजरात के तक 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 बहुत अधिक वर्षा होने की वजह से भारी नुकसान हुआ है कई सारे लोगों की जान गई एक अनुमान है कि 50 से भी अधिक लोगों की जान ये पिछले दिनों में गई है बीमारी बहुत बड़े तादाद में फैली बीमारी की वजह से भी काफ़ी लोग अपनी जान गवा चुके हैं खड़ी फसल किसानों की खेतों में हजारों एकड़ में बर्बाद हो गई और उम्मीद थी कि प्रदेश की सरकार राहत देने के काम में पुनर्वास के काम में सामने आएगी और कुछ अपना हाथ बढ़ाएगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ बड़ोदरा में भी भयानक परिस्थिति हुई लोगों का करोड़ों का नुकसान यहां पर हुआ लेकिन किसी भी तरह से प्रदेश की सरकार ने यहाँ पर लोगों की सहायता नहीं की और इसीलिए एक जिम्मेदार विपक्ष के तौर पर कांग्रेस पार्टी ने यहाँ पर जन आक्रोश रैली रखी है देखिए हमारी तो ये मांग रहेगी कि सरकार यहाँ पर लोगों को राहत देने के लिए सामने आए सिर्फ थोड़ी सी मदद करने से लोगों का कोई भला इसमें होने वाला है नहीं मैं जानता हूं कि कुछ सहायता देने की कोशिश यहाँ पर प्रदेश सरकार की ओर से हो रही है लेकिन वो सिर्फ यहाँ पर आज जन आक्रोश रैली होने की वजह से उन्होंने कुछ एक कदम उठाने का प्रयास किया है लेकिन ये बहुत अल्प स्वरूप की मदद है जितना नुकसान लोगों का हुआ है उसका एक प्रामाणिक तरीके से आकलन हो और आकलन के बाद शीघ्रता शीघ्र लोगों को मदद देने का કામ કરના આ વિરોધ ભાજપ જેવી રીતે ભાજપ ના પાપે વડોદરા પાણીમાં માં ડૂબ્યું આખું વડોદરા જાણે છે

અહીંયાના રહેવાસીઓ હતા તેમને જે દુઃખ દર્દ પીડા હતી તે લઈને રોડો પર ઉતર્યું છે ત્યારે તમે જોશો કે આજે ક્યાંક ને ક્યાંક ભાજપ સરકાર આનો વિરોધ કરી રહી છે અવાજ દબાવી રહી છે લોકોનો હેરાન કરી રહી છે અને આજે પૂર હતું એ વડોદરાના સર રહેવાસીઓ જાણે છે કે આ કોઈ કુદરતી આફત નથી આ માનવ સર્જિત ભાજપ સર્જિત આ પૂર હતું તેને ધ્યાનમાં લઈને આજે વિરોધ પ્રદર્શન કરી રહ્યા છે અને બીજું એક કહેવા માગીશ કે આ જે સામે જે ટોળા વિરોધ કરી રહ્યા છે એમાં એંસી ટકા પબ્લિક એ વડોદરાની નથી આ ફક્ત ને ફક્ત એક મિસગાઈડ પબ્લિકને ગુમરાહ કરવાના મુદ્દે આજે પબ્લિક ભેગે કરીને વિરોધ પ્રદર્શન કરી રહી છે પણ જનતા જાણે છે આવનારા કોર્પોરેશનના ઇલેક્શનમાં સો સો ટકા કોંગ્રેસની જીત થશે અને આમાં ભાજપના સુપડા સાફ થશે એ તમે જોઈ શકશો